अलग नशा आ गया। मेरे पहले बच्चे का नाम होगा मजा, ताकि जहाँ भी वो जाए सारे बोले मजा आ गया। रिपोर्ट क्या है मेरी पकड़ देख, कल से बकचोदी नहीं करी मेरी स्ट्रगल देख। लास्ट टाइम मैं रोया हंसी के आंसू थे, सैड गाने गाऊंगा जो मेरी शक्ल देख। ये गोट क्या है मेरी पकड़ देख, कल से बकचोदी नहीं करी मेरी स्ट्रगल देख। लास्ट टाइम मैं रोया हंसी के आंसू थे, सैड गाने गाऊंगा जो मेरी शक्ल देख। कोई भी काला बंदा देखे उसके मुंह पे काका बोल, सो फनी लोल। मेरे दोस्त की दादी वेंटिलेटर पर थी, मैंने बोला दादी जी को सीआईडी में दिला दे लाश का रोल। क्या बक रहे हो मादरचोद? हमारी बातें सुन के उसकी दादी जाग आई, कहती किसने डाली मेरी चाय में मलाई। दोस्त बोला भाई यहाँ तो लोड़े लग गए, मैंने कहा कहाँ दिखा भाई, बहुत बधाई। कैच हम कैच खेलो ये लो मेरी इज्जत